सुनो, मेरे गले में खांसी हो गई है। हाँ तो खांसी गले में ही होती है, घुटने में नहीं होती। मेरे गले के लिए कुछ बना दो। लो अभी लो। लो तुम्हारे गले के लिए काढ़ा। थैंक यू। थैंक यू से काम नहीं चलेगा। तो बताओ ना क्या करूं? मैंने तुम्हारे गले के लिए काढ़ा बनाया, तुम मेरे गले के लिए कुछ बनवा दो। काढ़ा तो मुझे बहुत महंगा पड़ गया।